अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए एक और न्यू वीडियो के साथ हाज़िर हुआ हूँ। वीडियो की तरफ जाने से पहले मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि जो मेरे चैनल पे न्यू हैं काइंडली मेरे चैनल को कर दें सब्सक्राइब और बेल आइकन को कर दें ऑल पे, ताकि आने वाली तमाम इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आप तक पहुँच जाएँ। आज हम जिस बारे में बात करेंगे वो है सिरप कम्बिनोल H+। कफ सिरप है, एक शुगर फ्री में ये आता है जिसको बनाता है एटको फार्मास्यूटिकल्स। अगर हम इसकी कंपोजिशन की बात करें तो इसके अंदर मौजूद है आइवी लीफ एक्सट्रैक्ट, थाइम है इसके अंदर और लिकोराइस है इसके अंदर, जो कि कुदरती पत्ते हैं। इनका मिक्सचर करके ये सिरप तैयार किया गया है। इसका इस्तेमाल जो है किया जाता है बलगमी खांसी में, इसके अलावा खुश्क खांसी में, इसके अलावा जो है जिनको सांस लेने में मुश्किल पेश आती है तो उनको भी इसका इस्तेमाल करवाया जाता है। इसके अलावा जिसको लंबे अरसे से खांसी है, काफ़ी शदीद किस्म की खांसी होती है, उसको ख़त्म करने के लिए भी इस सिरप का इस्तेमाल करवाया जाता है। अगर हम इसके इस्तेमाल की बात करें तो इसको इस्तेमाल जो है बच्चों में जो 4 से 5 साल के बच्चे होते हैं उनमें इसका इस्तेमाल आधा चाय वाला चम्मच जो होता है दिन में 2 या 3 मरतबा। इसके अलावा 6 साल से लेकर 12 साल के बच्चों में इसका इस्तेमाल दिन में 2 मरतबा 1 चाय का चम्मच जो होता है वो पिला सकते हैं। इसके अलावा जो है 12 साल या उससे ज़ायद उम्र के जो लोग होते हैं उनमें इसका इस्तेमाल 5 मिलीलीटर यानी 1 चम्मच दिन में 2 से 3 मरतबा पिला सकते हैं। अगर आप इसका रेगुलर इस्तेमाल भी करना चाहते हैं तो मैं आपसे यही कहूँगा कि आप अपने डॉक्टर के मशवरे के साथ इस्तेमाल करें, ताकि आपको किसी भी किस्म का साइड इफ़ेक्ट देखने को ना मिले। इसके अलावा दूध पिलाने वाली माएँ और हामला ख़वातीन इसका इस्तेमाल ना करें। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक लाजमी करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें, ताकि आने वाली और तमाम इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपको मिलती रहें। अल्लाह हाफिज़।